दोस्तों अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दोस्तों आज हम आए हैं माशा अल्लाह अली गोट फार्म। दोस्तों यहाँ पर बकरे पलाई पर लिए जाते हैं। पहले मेरी आपसे गुजारिश है, जिन्होंने अभी तक मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है उनसे गुजारिश है अपना बकरा अड्डा चैनल सब्सक्राइब करें, और जिन भाई को शूटिंग कराना है बकरों की गोट फार्म की वो ये नंबर पर मुझसे रब्ता कायम कर सकते हैं। दोस्तों देख सकते हो बहुत ही बेहतरीन क्वालिटी के बकरे और बहुत ही अच्छी नस्ल के बकरे माशा अल्लाह अली गोट फार्म में आपको नज़र आ रहे हैं। जिन भाई को पलाई पर देना है बकरे वो माशा अल्लाह अली गोट फार्म से रब्ता कायम करें, नंबर सामने है।